बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं अनान इलियास। आज ये रमज़ान डेयरी एंड कैटल फार्म लोधरा से आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, रमज़ान डेयरी एंड कैटल फार्म। आज के व्लॉग में आपको गाय की मस्नूई सेमिनेशन का तरीक़ाकार दिखाएंगे और साथ में जो कंटेनर होता है जिसमें इनके सीमन रखे जाते हैं वो भी दिखाएंगे और कंटेनर की गैस रिफिलिंग का तरीक़ाकार भी आपको दिखाएंगे। तो वीडियो का एंड तक देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि डेयरी से रिलेटेड तमाम लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहें, और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। चलिए जी व्यूअर्स, शुरू करते हैं आज का व्लॉग और आपको गायों की सेमिनेशन का प्रोसेस भी दिखाते हैं और साथ में कंटेनर की गैस की रिफिलिंग का प्रोसेस भी। ये सबसे पहले जी ये देखें, ये सीमन कंटेनर है। हम खुद सीमन परचेज़ करके लाते हैं और जब भी किसी गाय को सेमिनेट करना हो या भैंस को तो फिर इसमें से सीमन निकाला जाता है। ज़्यादातर सेमिनेशन भाई खुद करते हैं, इंपोर्टेड सीमन लेके आते हैं, महंगे सीमन लेके आते हैं और सेमिनेशन हम खुद करते हैं। ये जी हमारी एक गाय हीट में आई है, उसको सेमिनेट कर रहे हैं बड़े भाईजान खुद। आपको दिखाते हैं, ये देखेंगे। ये जी इसको चेक किया, ये अभी हीट में नहीं है। उन्हें थोड़ा सा शक था कि ये हीट में है तो इसलिए इसको चेक किया गया है। अगर हीट में होती तो इसकी सेमिनेशन करनी थी, लेकिन ये हीट में नहीं है फ़िलहाल। तो व्यूअर्स, भाई ने गाय चेक की है तो उनसे बात करते हैं, वो हमें बताएंगे कि वो किस तरह के सीमन लेके आते हैं और ये गाय जो उन्होंने चेक की है इसमें क्या इशू था। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नौमान इलियास है, रमज़ान डेयरी फार्म लोधरा से। जैसा कि आपने देखा, इस गाय को अब हमने चेक किया है, ये हीट ओवर कर चुकी है, अभी इसमें हीट मौजूद नहीं है, इसलिए इसे इंसेमिनेट नहीं किया। हमारे पास फार्म का कंटेनर अपना मौजूद है। हम मुल्तान से सीमन लेके आते हैं, अच्छे और इम्पोर्टेड किस्म के, इम्पोर्टेड फ्रीजियन। हम खुद इंसेमिनेट करते हैं, खुद प्रेगनेंसी चेक करते हैं और सीमन हम अपना कंटेनर मौजूद है। हर हफ्ते गैस रिफिल करते हैं और खुद अपने सीमन रखते हैं कंटेनर में। हम बाहर से डॉक्टर हमारे फार्म पे इंसेमिनेशन के लिए नहीं आते। शुक्रिया। ये जी हम कंटेनर में गैस रिफ़िल करवाने के लिए आए हुए हैं। ये गाड़ी आती है वीक में एक मरतबा, तो इसमें कंटेनर में वीकली गैस रिफ़िल होता है। तो ये देखें, ये कंटेनर में हम गैस रिफ़िल करवा रहे हैं, भाई साहब रिफ़िलिंग कर रहे हैं। वीक में एक मरतबा इसकी रिफ़िलिंग लाजमी होती है गैस की, क्योंकि इंपोर्टेड सीमन होते हैं महंगे, तो उनके लिए फ्रेश गैस होना लाजमी है। ये जी गैस रिफ़िलिंग के बाद भाई साहब गाड़ी में कंटेनर रख रहे हैं। व्यूअर्स, आज आपको गायों के सीमन का कंटेनर भी दिखाया है और उसकी गैस रिफ़िलिंग का प्रोसेस भी दिखाया है, साथ में गाय की हीट चेक करने का तरीका दिखाया है। अगर ये गाय हीट में होती तो आज इसको सेमिनेट भी करते, लेकिन ये ओवर हीट हो चुकी थी। नेक्स्ट टाइम जैसे कोई गाय हीट में आएगी उसको सेमिनेट करेंगे तो उसका तरीका भी आपको दिखाएंगे। आज के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।